सुबह जल्दी उठकर प्रोटीन खाकर और चाय पी के निकल जाता हूँ मैं बाहर घूमने के लिए। बाहर मुझे मिल जाता है एक ऐसा जीव जो मेरी बहन जैसा लगता है। बहन को बाहर छोड़ के मैं आ जाता हूँ अंदर, खाना खाता हूँ आराम से। खाने के बाद फिर निकल जाता हूँ अपनी बहन को खोजने के लिए। बहन मुझे नहीं मिलती है तो मैं फिर से आ जाता हूँ अंदर। अंदर आके पानी पी के निकल जाता हूँ गहरी नींद में। गहरी नींद पूरा करने के बाद मैं निकल लेता हूँ अपने दोस्तों के साथ बाहर घूमने के लिए। दोस्त मेरे भड़वे हैं इसलिए आपको वो दिख नहीं रहेंगे। फिर पहुंच जाता हूँ मैं एक ऐसी जगह जहाँ भूत पिचास का पूरा वास है। भूत पिचास को देख के मेरी गांठ पड़ जाती है। मैं घर पे आके खाना खा के दूध पी के निकल लेता हूँ सोने। और मिलता हूँ उससे अगले व्लॉग में। जय श्री राम।